आपका काम क्या, आप रिसीवर है ना, आप अंदर जाइए, अपना काम करिए, हम लोग अपना काम करने दीजिए, हम लोग अपना काम करने दीजिए। मीडिया को कहे बाहर निकाल रहे हैं, आप भाई लोग मीडिया को क्यों हटा रहे हैं, आप लोग ये फोर्सफुली करवा रहे हैं क्या? ये गेट आप बंद नहीं कर सकते, आप ये गेट नहीं बंद कर सकते हैं, आप कैसे बंद कर सकते हैं ये गेट? ये गेट बंद नहीं कर सकते आप, सिर्फ कार लेके आओ सर, ये गेट आप बंद नहीं कर सकते। परमिशन कार्ड बूथ के लिए होता है, कैंपस के लिए नहीं होता है। गेट खोलिए, गेट खोलिए, आप गेट खोलिए, अब गेट खोलिए सर, क्या है गेट खोलिए, आप गेट खोल दीजिए, आपको क्या प्रॉब्लम हो रहा है? अगर यहाँ से खड़े होकर लेंगे तो क्या प्रॉब्लम है सर? आप बताइए, उतना ही खोल रहे हैं जितना पेशेंट अंदर आना चाहिए, ना उतना आ रहा है। मीडिया को बूथ के पास जाना मना होता है, मीडिया को कैंपस में जाना मना नहीं होता है। ये गेट भी अंदर हुई है, जो पास है जिसके पास मीडिया के पास, सर मैं कुछ बोलना चाहूंगी, मैं अंदर नहीं जाता, कुछ बोलना चाहूंगी मैं, क्या लग रहा है आपको? अंदर रिगिंग हो रही थी, अभी हमने लाइव कैमरा में पकड़ा है, यहाँ से भाग रहे थे एंड दे वर सपोर्टिंग, और ये कौन पीपल वर सेइंग दैट ये लोग उनका नाम है फ्रॉम द सेम, हां और बोला कि इसी बूथ के हैं, लेकिन बिना आईडी के अभी पकड़े गए हैं। अरे बूम नीचे करो ना भाई, यहाँ पे ये लोग पकड़े गए हैं और यहाँ पे लोग सपोर्ट कर रहे हैं, नहीं नहीं हमारे हैं लेकिन बिना आईडी के घूम रहे थे, यहाँ पे रिगिंग करने की कोशिश की गई है और हम लोग इनको रंगों हाथे पकड़े हैं। सुबह से ऐसे बहुत सारी वारदात आपके हम लोगों के सामने आई है, तो इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? टीएमसी के कैंडिडेट की जमीन ये जो है ये पैरों के नीचे से जमीन खिसक रही है, तो ये लोग लास्ट मिनट में ये स्टंटबाजी कर रहे हैं क्योंकि लोग डर गए हैं कि इनकी हार होने वाली है। आप देखिए बूथ बूथ ये लोग अपना ये रिगिंग करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, সকাল থেকে কয়েক ঘন্টা ভোট অধিক্রান্ত হয়েছে, সার্বিকভাবে আপনি চারদিকে ঘুরছেন, কিরকম ভোট চলছে? এখন সকাল থেকে কোভিড পার্সেন্টেজটা অনেক স্লো ছিল, লোক বেরোতে একটু দেরি হয়েছে কারণ রমজান মাস চলছে, লোকে সেহরি খেয়ে রাত্রে তারপরে সকালে, এখন যত সময় যাচ্ছে তত পিক আপ করছে অবশ্যই, কিন্তু আমরা অদ্ভুত একটা জিনিস দেখছি আজকে এই পার্টিকুলার বুথে এসে। ভোটার স্লিপের মধ্যে বাবুল সুপ্রিয়র ফটো রয়েছে, তৃণমূল কংগ্রেসের প্রতীক রয়েছে, পোলিং বুথের ভিতরে গিয়ে ভোটিং দিচ্ছে, প্রভাবিত কীভাবে করা যায় সেটা একটা উদাহরণ পেলাম আমরা। দু নম্বর হচ্ছে বিভিন্ন জায়গা থেকে রিপোর্ট পেয়েছি আমরা, যে জায়গাটায় 54 ওয়ার্ডের ভোটার, 55 ওয়ার্ডের ভোটার এসে 60 নম্বর ভোটার এসে এখানে ভোট দিচ্ছে, এটা একটা দুটো কেস ইনসিডেন্ট ধরাও পড়েছে, আপনারা ছিলেন না কিন্তু আমি তাড়িয়ে দিয়েছি পোলিং বুথের ভিতর থেকে। তো এই যদি পরিস্থিতি থাকে যত দিন গড়াবে ততই এরা ছাপ্পা গোটা বিষয়গুলো নিয়ে কি কমিশনে অভিযোগ দায়ের করেছেন? অবশ্যই আমাদের জানিয়েছি, আমি লিডারশিপকে জানিয়েছি, লিডারশিপ এবার আমি বুথগুলো ম্যানিং করছি, মানে বিভিন্ন বুথে ভিজিট করছি, কী কী ম্যালপ্র্যাকটিসেস হচ্ছে, আই এম ট্রাইং টু ইনফর্ম মাই লিডারশিপ অ্যান্ড দে আর ইন টাচ উইথ দ্য ইলেকশন কমিশন, আশাবাদী আছে। কিন্তু একটাই কথা বলি, এত ভয় একটা বাই ইলেকশনে আমি কিন্তু আমার লাইফে এতদিন রাজনৈতিক জীবন আমি দেখতে পাইনি। কালকে যেই জায়গাটা প্রচার বন্ধ সেই জায়গাটায় রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী এবং ক্যালকাটা মেয়র ফিরহাদ হাকিম ওনারা দুজন মিলে রাস্তায় হেঁটেছেন, দিলকুশা স্ট্রিট প্রাইস স্ট্রিট, কালকে কেন হাঁটলেন এটা সাইলেন্ট একটা প্রচার করার মতন হয়ে গেল। এই নির্বাচন কমিশন নীরব, কোনো একটা স্ট্রিকচার্স ইস্যু করলো না, আমাদের কিন্তু তাও আস্থা রয়েছে ইলেকশন প্রসেসের উপরে, ডেমোক্রেটিক প্রসেসের উপরে, আশা করি যে যত দিন যাবে মানুষ কিন্তু নিজের ভোটটা দিতে পারবে, এবং আমাদের এই একটা বার্তা দেওয়ার মানেই হলো যে ইলেকশন কমিশন এটাকে তৎপরতায় ডিসিশনটা নিক। কামরুজ্জামান চৌধুরী, স্যার কি লাগ রাহা কি ইয়াহ পর কি জিস তরিকে সে বালিগঞ্জ বিধানসভা কা ইলেকশন সুবহ সো রে কিয়া হো রাহা হ্যায়, স্যার কি লাগ রাহা আপকো? নাই শান্তিপূর্ণ নির্বাচন, আম সুবহ তো 7 বাজে সে নিকলে হুয়ে বিভিন্ন বুথ বগরা মে গয়ে, আবি গয়ে থে সেন্টার অন লরেন্স স্কুল মে বালিগঞ্জ সার্কুলার রোড মে, ওয়াহা পে ভি অদ্ভুত এক চিজ নজর আয়া কি ওয়াহা পে গেট ম্যানিং কর রাহা ক্যালকাটা পুলিশ, বুথ ম্যানিং কর রাহা ক্যালকাটা পুলিশ, जब हमने इसको अपोज किया वहाँ पे चिल्ला चिल्ली हुआ, वहाँ पे बीजेपी का भी कैंडिडेट आकर पहुँच गया, वहाँ पे आने का बाद में भी हम लोग दोनों मिलकर भी उसको जब प्रोटेस्ट किया तब जाकर अचानक कहाँ से केंद्रीय वाहिनी आकर बूथ को संभालने का कोशिश किया। तो ये गेटअप सिस्टम क्या ऊपर से इतना ही प्रेशर है केंद्रीय वाहिनी का ऊपर में कि उसको जो है कि अपना काम करने से भी रोका जा रहा है, यही सवाल है। तो फर्जी वोट जो जिस तरह से हो रहा है, कहीं बुरखा में फर्जी वोट हो रहा है तो कहीं और दूसरे वार्ड इस बार जो देखा जा रहा है सबसे ज्यादा औरतों को इस्तेमाल किया जा रहा है फर्जी वोटों के लिए, थोड़ी देर पहले हम लोगों ने भी इसको लाइव किया था, तो इस बार में क्या कहना चाहेंगे? देखिए ये मैटर को लेकर मैं कुछ बोलना नहीं चाहूंगा, देखिए हिजाब एक तो अपना धर्म का, एक तो रमजान महीना में औरतें आ रही है, अगर कोई ईमान बेचकर अगर वोट देना चाहे तो उसका अपना गुनाह उसको अपना है,
ये इसमें कोई हिस्सेदारी नहीं करेगा। हम ये नहीं करेंगे कि भाई आप हिजाब उतार कर जो है कि आप वोटिंग कार्ड चेक करिए, लेकिन ये गणतंत्र का एक फेस्टिवल है, इसको पार्टिसिपेट कीजिए, इसको लूट मत कीजिए, यही मेरा अपील है। चलिए, शुक्रिया।